हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है गोपाल और आप देख रहे हैं दिल्ली एनसीआर का नंबर 1 लैपटॉप सर्विस सेंटर जिसका नाम है सूरज कंप्यूटर्स। आज आप देख रहे होंगे मेरे साथ में एक पार्सल है और जो हमारे पास आया है, आप अगर जो एड्रेस देखोगे तो ये है कोलकाता का एड्रेस और ये आया है सूरज कंप्यूटर्स के ऊपर। और वही देखना है कि इसमें आया क्या। एक्चुअली मेरे ख्याल से कोई मॉनिटर हो सकता है या फिर लैपटॉप हो सकता है जो हमारे पास रिपेयर के लिए आया है। वैसे मैं बता दूं कि हम ऑल टाइप ऑफ लैपटॉप और डेस्कटॉप और प्रिंटर रिपेयर करते हैं ऑल ओवर इंडिया से। हमारे पास रिपेयरिंग के लिए अक्सर सामान आता है, जैसे कि अभी आपने देखा ये पार्सल कोलकाता से आया है। हमारे पास नॉर्थ इंडिया से भी आता है, साउथ इंडिया से भी आता है और भी बहुत जगह से आता है। तो आइए देखते हैं हमारे पास फिलहाल क्या आया है, देखते हैं खोल के। अभी आप देख रहे हैं कि हमने चार्जर भी लगाया है, चार्जर में लाइट दिख रही है और इसे हम ऑन कर रहे हैं लेकिन ऑन नहीं हो रहा है। तो फिलहाल ये जो लैपटॉप आया है हमारे पास डेट में आया है और अब आगे की प्रोसेस हम देखेंगे कि कैसे हम इसको रिपेयर करते हैं। रिपेयर करने के बाद टेस्टिंग करते हैं और टेस्टिंग करने के बाद जहाँ से